أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللہ تعالیٰ ہم سب کو دنیا اور خیرت دنیا اور آخرت کی ہر عافیت عطا فرمائے، ہر خوشی عطا فرمائے، سکون عطا فرمائے، ہمیں آگ کے عذاب سے بچائے اور ہمیں دنیا میں بھی سکون سے رکھے. اللہ تعالیٰ قرآن کو سیکھنا، سمجھنا، پڑھنا، عمل کرنا ہمارے لیے آسان کرے اور اس کو ہمارے لیے جنت میں جانے کا باعث بنائے، آمین. آج کا ہمارا لیسن ہم شروع کریں گے سورۃ الاعراف آیت نمبر 169 سے 187 تک، 169 سے 187 تک، اور اس میں ہم ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن کو بریک کر کے سمجھ کے پڑھنے کی کوشش کریں گے تاکہ اس کو یاد کرنا ہمارے لیے آسان ہو اور اس کے بعد بھی وہ ہمارے لیے فائدے مند ہو. انشاءاللہ تعالی شروع کرتے ہیں آج کا لیسن سورۃ الاعراف آیت نمبر 169. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. فخلف، تو پیچھے آئے. خلف خالم فا روٹ ورڈ ہے، پیچھے آنے کو کہا جاتا ہے، پیچھے آئے یعنی کہ ٹو کم آفٹر، جب یہ فیل کی طرح آتا ہے. اس کے علاوہ خلف کا مطلب پیچھے سے ہوتا ہے. آپ نے دیکھا ہے جو کتنی دفعہ آیت آتی ہے نا، ماں بہین ایدیہم وما خلفہم، کہ جو ان کے آگے ہیں اور خلف ان کے پیچھے ہیں. تو اس بہائنڈ سے آپ یاد کریں کہ خلف کا مطلب ہے ٹو کم آفٹر، جو بعد میں آنے والا. فخلف، تو پیچھے آئے. من بعدہم، بعد ان کے. خلف نا خلف. اچھا، خلف سکسیسرز کو کہتے ہیں، مگر یہ جب آپ نے تفسیر میں پڑھا ہوگا کہ دو پیش کے ساتھ جب آتا ہے تو یہ نا خلف یعنی کہ بیڈ سکسیسرز. ایک تو سکسیسرز ہوتے ہیں نا، اچھے بھی ہو سکتے ہیں، مگر خلف نا خلف، جیسے ہم اردو میں بھی نا خلف اولاد کہتے ہیں نا، جو بیڈ سکسیسرز ہوتے ہیں، تو وہ والی ٹرانسلیشن اس میں آئے گی. یہ لفظ خلف روٹ ورڈ تو بہت دفعہ آیا، مگر خلف دو دفعہ آیا. ایک دفعہ ہم سورۃ الاعراف میں یہاں دیکھ رہے ہیں، ایک دفعہ سورہ مریم میں بھی سیم آیا تلموس ہے. فخلف دین سکسیڈڈ، پیچھے آئے. من بعدہم، ان کے بعد. خلف سکسیسرز، اور یہ بھی بیڈ نا خلف ہی تھے، بیڈ سکسیسرز تھے جنہوں نے نمازیں ضائع کر دی. تو خلف نا خلف کے لیے آیا، دو دفعہ قرآن میں آیا بس یہ لفظ، اور یہ اسی طرح کی آیت میں سورہ مریم میں ہمیں یہ ملی کی آیت، تو اس کے علاوہ یہ اس طرح نہیں آیا. فخلف، تو پیچھے آئے. من بعدہم، بعد ان کے. نا خلف، خلف یہ اسم ہے. ورثو، جو وارث ہوئے. واو ساکن بتا رہا ہے کہ فیل ہے اور پلورل میں ہے. ورثو، جو وارث ہوئے. واو را ساہی روٹ ورڈ ہوتا ہے ورثہ کا. الکتاب، کتاب کے. یاخذون، وہ لے لیتے ہیں. حمزہ خا ذال روٹ ورڈ ہے، لینے کے لیے ہے. یا ارونا ہے، وہ پلورل میں ہے، جو لے لیتے ہیں. عرضہ، معلومتا. اردا کا روٹ ورڈ تو آئین را دادی ہے، یہ اسم ہے اور یہ مال و متا دنیاوی فائدے کے لیے آیا ہے. جب قرآن میں پانچ چھ دفعہ جب بھی ارد اس طرح آیا ہے اسم کی طرح، تو یہ مال و متا، وہ بھی دنیاوی جو ٹیمپرری گین، فائدہ جو ہوتا ہے نا، تو اس کی ٹرانسلیشن مال و متا. ہذا اس الادنا، حقیر دنیا کا. ادنا کا روٹ ورڈ ہے دال نون واو، دنیا اسی سے ہے. اور الادنا یعنی ایک حقارت کے لیے یہ روٹ ورڈ یوز ہوا ہے، الادنا، حقیر دنیا کا. وَيَقُولُونَ، اور وہ کہتے ہیں، سَيُغْفَرُ لَنَا، ضرور بخش دیا جائے گا، لنا ہمیں. سا کی طرح سون ہوتا ہے موسٹلی، اور ضرور بھی ہوتی ہے اس کی ٹرانسلیشن کبھی، اور یہ پیسو ہے مجھول. کیسے ہم اس کے کلیئر گیو اوے، یو یا پہ پیش ہو یا تا پہ پیش ہو اور تھرڈ لیٹر پہ زبر ہو، تو یہ کلیئر گیو اوے ہوتا ہے کہ یہ مجھول ہے. سَيُغْفَرُ، بخش دیا جائے گا. سیغفر، ضرور بخش دیا جائے گا، لنا ہمیں. جب بھی غفارہ کے بعد لام آتا ہی ہے اور اس کے مطلب ہے کس کو بخش دیا جائے گا، تو سیغفر، ضرور بخش دیا جائے گا، کسے؟ لنا ہمیں. وَإِن، اور اگر یأتیہم، یأتی آتا ہے، ہم ان کے پاس. آرادن، دوبارہ وہی روٹ ورڈ ہے، معلومتا. مثلہ، مانند اسی کے. یأخذوہ، یہاں تک بریک کریں گے، واو ساکن تک. یا پہلے او بعد میں، وہ پلورل میں ہے، وہ لے لیتے ہیں کیا چیز، اس سے یعنی اس معلومتا کو. علم، کیا نہیں. یوخذ، لیا گیا. پھر پیسو مجھول آ گیا، یہ کیسے پتا چلا؟ اب آپ کو دکھ گیا، یا پہ پیش ہے اور تھرڈ لیٹر پہ زبر ہے، یوخذ، لیا گیا. اس کو سرکل کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے ہم اس کو غور سے پڑھیں، کیونکہ مجھول کی جو ٹرانسلیشن ہوتی ہے تھوڑی ٹرکی ہوتی ہے. صرف کانسیپٹ آپ کو کلیئر ہونا چاہیے کہ یہ اس میں مجھول کیا جو ہوتا ہے، اس میں ڈوئر، کرنے والا، مسٹری ہوتا ہے.
युखज लिया गया अलैहिम उनसे मीसाक पुख्ता अहद, वाव साकाफ रूट वर्ड है, वसूख से जो बात होती है पुख्ता होती है, मीसाक पुख्ता अहद, अल किताबी किताब में, अन के ला यकूल ना वो कहें, अल्लाह अल्लाह पर, इल्ला हक सिवाय हक के, व दरसू और उन्होंने पढ़ लिया था, सू ऊ जो है वो उन्हों के लिए आ गया प्लूरल के लिए, और दर्स हम जाते भी है, दर्स पढ़ते भी है, मदरसा भी होता है, तो दरसू उन्होंने पढ़ लिया था, माँ जो फी ही उसमें है यानी कि उस किताब में है, व दारुल आखिरत व घर आखिरत का खैर बेहतर है, लिल्लदीना उनके लिए जो यत्तकून डरते हैं, अफला क्या भला नहीं, ताकिलून तुम अकल रखते, तुम अकल से काम लेते। आयत नंबर 117, वल्लदीना और वो जो युमस्सिकूना मजबूती से पकड़ते हैं, या पहले ऊना बाद में, वो प्लूरल में है, मीम सीन काफ रूट है, इमसाक और इसको रोकने के मीनिंग में आता है इमसाक, यानी विद होल्ड करने के लिए, लेकिन सीन पे तशदीद के साथ ये एक ही दफा आया है मीम सीन काफ का रूट वर्ड, और उसके मतलब है मजबूती इसी से ऐड हुआ है, जिस तरह अगर ये खाली सीन तशदीद के बगैर होता तो उसका मतलब होता है सिर्फ पकड़ते हैं और होल्ड करते हैं रोकते हैं, बस ये मतलब होता है, लेकिन सीन पे तशदीद की वजह से इसके अंदर ऐड हुआ मजबूती के टाइटली होल्ड करना। तो ये चीजें जब हम पढ़ते रहते हैं हमें बहुत इंटरेस्टिंग भी लगती है कि कुरान कैसे जबरदस्त किताब है, सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला हमारे लिए आसान करे, मगर सिर्फ एक तजदीद से इसके मायने में मजबूती के मीनिंग आते हैं, ये बाप की तजदीद होती है बेसिकली। युमस्सिकूना वो मजबूती से पकड़ते हैं, बिल किताबी किताब को, वो अकामू और वो कायम करते हैं, वो प्लूरल में है जो कायम करते हैं, काफ वाव मीम रूट वर्ड है, अस्सलात नमाज को, इन्ना बेशक हम, ला नुदीउ नहीं हम जाया करते, नून हम किए और दौद या आइन ही रूट वर्ड है इसका, जाया हम उर्दू में भी कहते हैं, ला नुदीउ नहीं हम जाया करते, अजर अल मुस्लिहीन इस्लाह करने वालों का, मीम पहले इना बाद में ट्रांसलेशन वालों करके करेंगे। आयत नंबर 171, वइज और जब, नतक ना उठाया हमने, आखिरी ना हम किए और रूट वर्ड है नून ताकाफ, नतक रूट वर्ड कुरान में एक ही दफा आया यहीं पे, इसके अलावा ये रूट वर्ड कहीं भी नहीं आया, यहीं आपको मिलेगा, रेस करने के मतलब है, नतकना उठाया हमने, अलजबला पहाड़ को, फौका हम ऊपर उनके, का अन्नहु गोया के वो, जुल्लतुन एक साहिबान था, जुल्लतुन का रूट वर्ड है जौलाम लाम, जब भी ये इसम की तरह रूट वर्ड आया, जिलाल जुल्लतुन जिल्लुन, इसके मतलब शेठ, एक साहिबान था एक शेठ था, वज़नू और उन्होंने समझ लिया, जन गुमान करने को कहते हैं, समझने को कहते हैं, वज़नू और उन्होंने समझ लिया, अन्नहु के बेशक वो वाकिउन गिरने वाला है, वॉक ऑफ एंड रूट वर्ड है, जब कोई चीज वाक़ होती है तो वो समझे वाक़ होना मतलब गिरने ही की मीनिंग होते हैं, इज़ा वक़अत अल-वाक़िया, तो वाक़ गिरने वाला है, तो इसलिए रूट वर्ड आप इसकी ट्रांसलेशन वाक़ फाइल का वजन है वाक़, इसलिए ट्रांसलेशन वाला करके करेंगे, वाक़ उन गिरने वाला है, बिहिम उन पर, खुजू फेल अमर की तरह है, ऑर्डर की तरह, पकड़ो हमजा ज़ाल रूट वर्ड होता है, माँ जो आतैनाकुम दिया हमने, कुम तुम्हें, बेकुवत इन साथ कुवत के, कुवत का रूट वर्ड है काफ वाया, या कवि से याद रखिए, वस्कुरु याद करो, माँ जो जब अखज़ा लिया रब्बू का आपके रब ने, रब पे पेश है रब ने, आपके रब ने, मिन बनी आदम, बनी आदम से, मिन ज़ुहूरिहिम उनकी पुश्तों से, ज़ोहरा रूट वर्ड है प्लूरल में ट्रांसलेशन करेंगे, ज़ुर्रियत हम उनकी औलाद को, ज़ुर्रियत औलाद को कहते हैं, ज़ुर्रियत को, व अशहद हम और गवाह बनाया उन्हें, अशहदा और उसने गवाह बनाया हम उन्हें, इसकी ट्रांसलेशन से गौर से कीजिएगा, थोड़ी सा आपको प्रॉब्लम ना हो तो इसलिए इसको सर्कल कर लें, अशहद हम और गवाह बनाया उन्हें, आला अनफुसिहिम उनके नफ्सों पर, अलस्तु क्या नहीं हूं मैं, हमजा फरमाया, अल्लाह ताला ने फरमाया, ब्रैकेट में बताया था कि आपको समझ आ जाए, क्या लस्तु एक होता है लैसा, लैसा का मतलब होता है नहीं, तो रूट वर्ड वही है लाम या सीन लैसा का, और लस्तु में ये तू जो है इसकी ट्रांसलेशन है मैं, जैसे
इन्नी कुंतु मिन अज़्ज़ालिमीन, बेशक मैं कुंतु, तो ये ता के पेश का मतलब है मैं, अलस्तु क्या नहीं हूं मैं, रूट वर्ड लाम यासीन, ठीक है, अलस्तु क्या नहीं हूं मैं, फिर रब्बिकुम रब तुम्हारा, कालू उन्होंने कहा बला क्यों नहीं, शहीदना गवाही दी हमने, अन ताके ना। अब ये बार बार ये लफ्ज इस तरह आएगा, अन तकुलू, कहीं तुम ये ना कहो, तो ये इसकी ट्रांसलेशन जो ब्रैकेट वाली बहुत इंपॉर्टेंट है, वरना मतलब बदल जाते हैं। तो गौर से देखिए, अन के ना तकुलू तुम कहो, यौमल कियामत या कियामत के दिन, इन्ना बेशक हम, इन्ना है प्लस ना है, तो इसलिए इन्ना बेशक हम, कुन्ना थे हम, इसमें भी कुन्ना है यानी काफ व नून रूट वर्ड है, तो एक नून तो उसकी है रूट वर्ड की, काफ व नून रूट वर्ड होता है ना कुन का, तो एक नून तशदी इसकी है रूट वर्ड की और एक नून है ना की, हम की, कुन्ना थे हम, अनहादा इससे, गाफिलीन गाफिल, 173, औ या तकुलु तुम कहो, इन्नमा बेशक अशरक शिरक किया था आबाउना, अबाउ पे पेश है तो आबाउ अजदाद ने, हमारे अबाउ अजदाद ने, मिन कब्लू इससे पहले, व कुन्ना और थे हम, जुर्रियतन औलाद, मिन बाद हिम उनके बाद, अफा क्या पस तू तुहलिकुना तू हलाक करेगा ना हमें, तो हलाक करता है हमें, बी अब बवजह हलाकत या कोई सजा के बाद बा आता है तो उसकी ट्रांसलेशन बवजह उसके, जो फाला किया, अल मुब्तिलून गलतकारों ने, बातिल परस्त ने, यहाँ पे मुब्तिलून गलतकारों का ट्रांसलेशन ज्यादा अच्छा है, वकजालिका और इसी तरह, नुफस्सिलू हम खोल कर बयान करते हैं, अल आयाती आयात, लाला अल्लाहुम और ताके वो यर्जी उन वो रुजू कर लें। इसके बाद आयत है 175, वत्लू और पढ़िए, रूट वर्ड है ता लाम वाव, तिलावत करके सुनाइए, पढ़िए, वत्लू और पढ़िए, अलैहिम उन पर, नबा खबर, अल्लजी उस शख्स की, आतैना हु आतैना दी हमने हु उसको, आयातिना आयात अपनी, फंसलखा पस वो निकल गया, रूट वर्ड है इसका सीन लाम खा, तो यहाँ पे विड्रॉ के मतलब में, यानी वहां से वो फंसलखा तो वो निकल गया, उससे डिटैच कर लिया उसने, मिनहा उनसे, हा की जमीर मोनस की जमीर है, ये आयात की तरफ जा रहा है इसका, वो आयात मोनस में होता है अरबी में, तो फंसलखा मिनहा यानी के वो निकल गया उन आयात से, सीन लामखा कुरान में 2-3 दफा बस रूट वर्ड यूज हुआ है, ये इसके अलावा रूट वर्ड यूज नहीं हुआ, तो फंसलखा वो डिटैच हो गया, निकल गया, मिनहा उनसे उन आयात से, फअतबाअहू फअतबाअ तो पीछे लग गया हु उसके, इसको भी गौर से देखिएगा, फअतबाअ पीछे लग गया, तबा कहते हैं पीछे पैरवी को, तो फअतबाअ तो पीछे लग गया हु उसके, यानी जो आयात से निकल गया उसके, अशैतानु शैतान, शैतान पे पेश है तो इसका मतलब शैतान डूअर है, कि मिन पीछे कौन लगा, शैतान, पकाना तो हो गया, वो हो गया यानी वो इंसान जो आयात छोड़ दी थी जिसने, मिनल गावीन गुमराहों में से, गईन वाव या रूटवट है गवी, और कुरान में गुमराही के लिए गई यूज होता है, ये गावीन उसी से, गईन वाव या से प्लूरल में गुमराहों में से, 176, वलव और अगर, शिना चाहते हम, शिना का रूटवट है शीन या हमसा, इंशा अल्लाह, वो इंशा अल्लाह जो हम कहते हैं, चाहे अल्लाह कहते हैं ना हम, तो वही है रूट वर्ड शीन या हमजा, ना चाहते हम, ला रफ़अना हूँ, इसको हम ब्रेक करेंगे, ला का ट्रांसलेशन अलबत्ता, रफा रूट वर्ड है बुलंद करना, और नून इधर आ रही है नून के साथ अलिफ, तो ये है बुलंद करते हम हु उसे, अलबत्ता बुलंद करते हम उसे, बिहा साथ उनके, उनके हा की जमीन हम देख रहे हैं मुअन्नस की जमीन है आयात के लिए, उन आयात के, वलाकिन न हूं और लेकिन वो अखलदा वो झुक गया, अखलदा का रूट वर्ड अढेर के मतलब में, हमजा खा लाम दाल यहीं पे है, आमतौर पे इसके रूट वर्ड हमेशा रहने वाले, आप कुरान में कितनी दफा देख चुके हैं ना, अखलदा इमोर्टल हमेशा रहना खालिदीना, मगर अखलदा झुक गया के मीन में, अडहेयर करने के मीनिंग में आपको यहीं पे मिलेंगे, इसको आप सर्कल करके याद कर लें, क्योंकि ये रूट वर्ड आपको और कहीं ऐसा सच नहीं मिल रहा, यानी रूट वर्ड इस तरह नहीं मिलेगा, अखलदा वो झुक गया, इसमें वो कहां से आया, फेल के आखिर में जो जबर होता है
उसमें ही की जमीर पोशीदा होती है, तो अखलदा वो अढेर हो गया, वो झुक गया, चिपक गया, इलल अर्दी तरफ जमीन के, वत्तबा और उसने पैरवी की। ये उसने कहाँ आया, फेल के आखिर में जो जबर होती है उसमें ही यानी के वाहिद मुजक्कर की जमीर हिडन होती है, वत्तबा और उसने पैरवी की हवा हु अपनी ख्वाहिशात की यानी के उसकी ख्वाहिशात की। हवा, हवा या रूट वर्ड है ये, प्लूरल में नहीं सिंगुलर में ट्रांसलेट करेंगे, अगर ये प्लूरल होता इसके वर्ड होता अहवा, लेकिन ये हवा है तो ये सिर्फ सिंगुलर में आप इसकी ट्रांसलेशन देख रहे हैं अपनी ख्वाहिश की। फमसलुहु तो मिसाल उसकी, कमसली मानन मिसाल अल कल्बी कुत्ते की है, कल्ब उर्दू में के डॉग के लिए होता है। इन अगर तहमिल ता का ट्रांसलेशन है तू हा मीम ला हमला करे। अच्छा कुरान में हा मीम ला की डिफरेंट मीनिंग्स आते हैं, बोझ के मतलब में डिफरेंट मीनिंग आते हैं, मगर हमला करने के मतलब में सिर्फ यहीं पे आता है। यानी आप इसका हमला उर्दू के हमले से अगर याद रखें तो बहुत आसान है, हमला हम उर्दू में जो कहते हैं वो यही है अटैक के मीनिंग में, मगर अटैक के मीनिंग में ये रूट वर्ड और कहीं कुरान में नहीं यूज हुआ, यहाँ पे है बस। ठीक है, इन तहमील अगर तू हमला करे अलैही उस पर यलहस वो जबान लटकाता है। लाम हासार रूट वर्ड है, ये दो दफा कुरान में आया है, दोनों दफा आप यहीं पे देख लेंगे। ये कुत्ते की जबान लटकाने के लिए जो ड्रूलिंग करता है वो उसका जिक्र है। यलहस वो जबान लटकाता है, औ या तत्रुकु ता तू तर्क कर दे, तर्क करना छोड़ने को कहते हैं तर्क, तत्रुकु तत्रुक तू छोड़ दे वो उसे, यलहस वो जबान लटकाता है। बस ये रूट वर्ड और नहीं दिखेगा आपको लम्हा सा इदाले का, ये मसलु मिसाल है। अल कौम लदीन कद्दबु बि आयातिना उस कौम की जिन्होंने जुटलाया हमारी आयात को, फक्सुस पस बयान कीजिए, ये क्या है फेल की तरह है, पस बयान कीजिए फेल अमर की तरह बयान कीजिए। अल कसस अल लगा हुआ है तो ये इसम की तरह है, अल कसस वाकयात प्लूरल में है, लअल्लहुम ताके वो यतफक्करून वो गौर व फिक्र करें। 177 आ की आयत, सा आ कितनी बुरी है, ये तरीका इस तरह कहने का, सा आ कितना बुरा है, तो सा आ कितनी बुरी है मिसाल अल कौमु उन लोगों की, अल्लदीना कद्दबु बि आयातिना जिन्होंने झुटलाया हमारी आयात को, व अनफुसहुम और अपने ही नफ्सों पर, यहां से देखे वह अनफुसहुम और अपने ही नफ्सों पर, कानू थे वो यज़दिमून वो जुल्म करते। आयत नंबर 178, मन यहदिल्लाहु जिसे हिदायत बख्शे अल्लाह, फहुआ पस वही अलमुहतदी हिदायत पाने वाला है। मुहतद जो मीम की वजह से ट्रांसलेशन वाला करके करेंगे, हिदायत पाने वाला है। वमन और जिसे युद्लिल वो भटका दे, यानी या की ट्रांसलेशन अल्लाह की तरफ जा रही है, अल्लाह भटका दे, फउलाए का पस यही लोग हैं, हम वो अलखासिरून जो खसारा पाने वाले हैं। खासिर फाइल का वजन है, ट्रांसलेशन हम वाला कर वाले करके करेंगे, खासिरून खसारा पाने वाले हैं। आयत नंबर 179, वलकद और बत्ता तहकीक जरा पैदा किए हमने, ना का ट्रांसलेशन तो हमने हो गया, जरा का रूट वर्ड जो है जाल रा हमजा है। जरा कुरान में आता है या तो फैलाने के लिए आता है लफ्ज, या पैदा करने के लिए भी आता है, तो यहाँ पे ट्रांसलेशन क्या है, जरा पैदा किए जी, क्रिएटेड ये मीनिंग आते हैं, या क्रिएट करने के लिए, मल्टीप्लाई करने के लिए, तो यहाँ पे भी इसकी मीनिंग है क्रिएट करना, तो जरा ना पैदा किया हमने, ली जहन्नमा जहन्नुम के लिए, कसीरन बहुत से, मिनल जिन्नी वाल इनसे जिन्नों में से और इंसों में से, ये अल की वजह से ट्रांसलेशन प्लूरल में आ रहा है, तो इसलिए गौर से इसको देखें, मिनल जिन्नी जिन्नों में से और इंसों इंसानों में से, लहुम उनके कुलूबुन दिल है प्लूरल में, ला यफ़क़हूना बिहा नहीं वो समझते साथ उनके, व लहुम और उनकी आयुन आंखें हैं, ला युबसिरूना बिहा नहीं वो देखते उन साथ उनके, व लहुम और उनके आज़ानुन कान हैं, सब प्लूरल में चल रहा है, ला यस्मऊना नहीं वो सुनते बिहा साथ उनके, उलाइक यही लोग, कल अनआमी मवेशियों की तरह, कैटल्स की तरह, अनाम नून आइन आम आइन नीम रूट वर्ड है, मवेशियों की तरह है, बल्कि उम वो अदल्लु ज्यादा गुमराह है। ये जो है इसमें तब्दील का सीगा, ये अलिफ हमजा जब आता है, अशद्दु ज्यादा शदीद है, अहक्कु ज्यादा हकदार है, अदल्लु ज्यादा गुमराह है, तो इसमें ज्यादा की मीनिंग इस हमजा से आया, इसमें तब्दील का सीगा, इसमें अदल्लु ज्यादा गुमराह है,
उलाइक यही लोग हैं हम वो अलगाफिल जो गाफिल हैं। आयत नंबर 180 वलिल्लाह और अल्लाह ही के लिए, जब भी बिल्कुल शुरू में अल्लाह ही आता तो इसमें ही की ट्रांसलेशन उर्दू में आती है, गौर कीजिएगा और इसको ऐसे याद करने की कोशिश कीजिएगा, ये ग्रामेटिकली कुछ चीजें होती हैं। वलिल्लाह ही और अल्लाह ही के लिए है अल अस्माउ नेम्स नाम अल हुस्ना, इसका रूट वर्ड सीन मीम वाओ, नाम इसी से है, तस्मिया भी इसी से होता है, अल हुस्ना अच्छे अच्छे, फदउहु यहां तक ब्रेक करके करेंगे ऊ साकिन तक, फदउ पस पुकारो हु उसे बिहा साथ उनके यानी कि उन अस्मा को, अस्मा के लिए हा जो है ये फेमिनिन की जमीर है इसमें यहाँ पे, बिहा साथ उनके, व जरू और छोड़ दो, जब भी छोड़ने के मायने आएंगे रूट वर्ड होगा वाओ जालरा, जब भी तो नहीं मगर जैसा इजालरा का रूट वर्ड है तो रूट वर्ड एक दफा आप याद कर रहे हैं वाओ जालरा छोड़ने के लिए होता है, तो यहाँ पे व और के लिए एंड के लिए और जरू छोड़ दो, वाओ साकिन बता रहा प्लूरल में तुम हो तुम छोड़ दो, अल्लाजीना उन्हें जो युल्हिदूना कजरवी करते हैं, युल्हिदूना लाम हा दाल रूट वर्ड है, कुरान में ये तीन दफा यूज हुआ है रूट वर्ड, इसके मतलब इल्हाद करना, डिविएट करना, डिस्टॉर्ट कर देना चीज को, तो वही चीज है युल्हिदूना कजरवी करते हैं, डिविएट करते हैं या उनके नामों को अल्लाह के नामों के लिए तो डिस्टॉर्ट उनको बदल देते हैं, कजरवी करते हैं, फी अस्माई ही उसके नामों में यानी कि अल्लाह सुब्हान तआला के नामों में, सयुजज़ौना अन करीब वो बदला दिए जाएंगे। इसको भी आप सर्कल कर लीजिए, मेरा भी ये कर्सर काम नहीं कर रहा मगर आप इसको जो है लिख लीजिए कि मजहूल है ये, पैसिव है और इसमें सा अनकरीब या वो ऊना ऊना आखिर में वो पूरा में वो बदला दिए जाएंगे, वो खुद बदला नहीं दे रहे वो बदला दिए जाएंगे, उनको बदला दिया जाएगा ठीक है। तो इसकी ट्रांसलेशन गौर से इसको सर्कल करके करने से क्या होता है हमें ज्यादा समझ आती है कि हम क्या कर रहे हैं, और इसमें क्लियर गिव अवे क्या है, यहाँ पे पेश है थर्ड लेटर पे जबर है, जब या और ता पे पेश हो थर्ड लेटर पे जबर हो ये क्लियर गिव अवे है कि ये मजहूल है, माँ अनकरीब वो बदला दिए जाएंगे, माँ उसका जो कानू थे वो या अमल उन वो अमल करते, वह मिम्मन और उनमें से जिन्हें, मिन और मन मिला के मिम्मन होता है, मिन का मतलब से और मन जो हुएवर जैसे, वह मिम्मन और उनमें से जिन्हें खलकना पैदा किया हमने, उम्मतुन एक ग्रोह है, यहदूना वो रहनुमाई करते हैं, बिलहक के साथ हक के, वही और साथ इसी के भी यादिलून वो अदल करते हैं। लास्ट लेसन जो सूरह आराफ का था इससे पहले वाला उसमें भी सेम यही आयत आई थी, आप लोग चेक कर लीजिएगा, पूरी आयत नहीं मगर ये हिस्सा जो है रहनुमाई करते वो अदल करते हैं। आयत नंबर 182 देखते हैं, वल्लदीना कद्दबू वो लोग जिन्होंने छुटलाया, भी आयातिना हमारी आयात को, सनस्ता द्रिजुहुम जरूर हम आहिस्ता आहिस्ता पकड़ेंगे उन्हें, सीन नून सीन का सा का मोस्टली मतलब होता है सून या अनकरीब, लेकिन कई दफा आप जरूर भी देखते हैं यहाँ पे इसके मतलब जरूर, नून हम दाल राजा जीम रूटवर्ड है, दारा यानी कि रूटवर्ड दाल राजीम आ रहा है, सनस्तदरिजुहुम हम आहिस्ता आहिस्ता पकड़ेंगे हम उन्हें, इस्तदराज जो होता है इसको ग्रेजुअली करने को, और ये जो है ये लफ्ज इस तरह सनस्तदरिजुहुम कुरान में दो दफा इस तरह आया है, इसका मतलब है ग्रेजुअली हम करेंगे लीड करेंगे इनको पकड़ेंगे उन्हें, मिन हैथु जहां से, ला यालमून नहीं वो इल्म रखते, यहाँ पे हम कहते कि सनस्तदरिजुहुम ये चीज कुरान में दो ही दफा है, एक दफा यहाँ पे है और इसके अलावा सूरतुल कलम में हम देखते हैं इसको सेकंड टाइम, यहाँ पे देखे फजरनी युकद्दू बि हज़ल हदीस सनस्तदरिजुहुम वी विल प्रोग्रेसिवली लीड देम मिन हैथु ला यालमून, सेम जुमला है कि हम उनको ऐसे पकड़ लेंगे, सनस्तदरिजुहुम तो दरजा रूट वर्ड दाल राजीम है और ये इस तरह ग्रेजुअली लीड के मतलब में यही है, मिन हैथु ला यालमून जहां से नहीं वो इल्म रखते, वह उमली और मैं मोहलत दे रहा हूँ, उमली हमजा के ऊपर पेश जो है इसमें ट्रांसलेशन मैं है, रूट वर्ड है इसका, ये ट्रिकी है इसको जरूर लिख लीजिए क्योंकि जो हरूफ इल्लत वाले होते हैं वो थोड़े कंफ्यूजिंग होते हैं, उनको बार बार आप लिख ले रिवाइज कर ले तो याद हो भी जाते हैं, उमली मैं मोहलत दे रहा हूँ लहू उन्हें, और यही सूरह कलम में आगे आपको ये भी मिलेगा उमली,
एक मिनट, इसी में देखें आगे, वह उमली लहुम, देखें सूरह कलम ही 45 में उमली आ रहा है, उमली आई विल गिव रिस्पाइट यानी मोहलत देना, लहुम उन्हें, इन्ना कैदी मतीन, ये कलम की आयत है। अब हम दोबारा आ जाते हैं, वह उमली और मैं मोहलत दे रहा हूँ, सेम आयत, लहुम उन्हें, इन्ना बेशक कैदी तदबीर मेरी, जब भी कैद कर लफ्ज काफ या दाल, कैद इंसानों की तरफ इसका कैद का ताल्लुक हो तो चाल चलने की मीनिंग्स करते हैं हम, लेकिन जब अल्लाह सुबहाना ताला की तरफ इसकी निस्बत हो काफ या दाल की तो स्ट्रैटेजी तदबीर, इन्ना बेशक तदबीर मेरी कैदी मतीन बहुत मजबूत है। मतीन का रूट वर्ड है मीम ता नून, और मतीन कुरान में तीन दफा ही आया ये रूट वर्ड, बहुत मजबूत है। अल्लाह का नाम भी अलमतीन है, इसी से 184 अवलम ये तफक्करू, क्या भला नहीं ये तफक्करू उन्होंने गैर गौर फिक्र किया, माँ नहीं, माँ के बाद माँ का नॉर्मली जो होता है मगर नहीं भी होती है इसकी ट्रांसलेशन, माँ नहीं है भी साहिब हिम, यहाँ ब्रेक करें, हिम उनके साहिब साथी, भी साहिब हिम उनके साथी को, मिन जिन्नतिन कोई जुनून, जिन्नतिन का रूट वर्ड जीम नून नून, उर्दू में जुनून बहुत अच्छा लफ्ज है इसके लिए, जुनून के लिए जिन्नतुन कोई जुनून, इन हुआ इल्ला नहीं वो मगर नज़ीरुन डराने वाला वार्न करने वाला, मुबीनुन खुल्लम खुल्ला, आयत में 185 अवलम क्या भला नहीं, यंज़ुरू वाव साकिन बता रहे हैं उन्होंने देखा, फी मलकूती बादशाहत में, अस्समावाती वल अर्दी आसमानों और जमीन की, वमा और जो भी, खलक अल्लाह पैदा किया अल्लाह ने, मिन शेई इन कोई चीज, व अन और ये के, आसा उम्मीद है, अन के यकूना हो, कद तहकीक इकतरबा, इसके नीचे हमजा पे हम जेर पढ़ेंगे जब अलग से पढ़ेंगे, क्यों, क्योंकि थर्ड लेटर पे जबर है, रूट वर्ड काफरा बा है, करीब आ चुकी, इकतरबा करीब आ चुकी, अजलुहुम अजल कहते हैं मुकर्ररा मुद्दत को, तो अजलु मुद्दत, हम उनकी, फबी आई तो साथ किस, फा तो बी विद साथ, आई होता विच एवर, किस हदीसन बात के, वादा हो बात इसके, यूमिनून वो ईमान लाएंगे, आयत नंबर 186 मन युद्लिल्लाह जिसे भटका देता है अल्लाह, फला पस नहीं हादिया कोई हदायत देने वाला, हादी हिदायत देने वाले को कहते हैं ट्रांसलेशन, कोई हिदायत देने वाला, लहू उसके लिए या उसे, यज़रुहुम और वो छोड़ देता है उन्हें, यज़रु में या की ट्रांसलेशन वो हो गई, जब भी छोड़ने के मफहूम आ रहे हैं हमने कहा रूट वर्ड आप एक दफा याद कर लें आपको परेशानी नहीं होगी, वज़रा वा दाल रा और वो छोड़ देता है हुम उन्हें, फी तुग्याने हिम उनकी सरकशी में, तुग्यान जब समंदर में भी तुग्यान नहीं आ जाती है तो यानी उसकी लिमिट्स क्रॉस करने में सरकशी हो जाती है जब लहरें, तो तुग्यान हिम उनकी सरकशी में, या महून वो सरगर्दा फिरते हैं। आइन मीम हा रूट वर्ड है, यह कुरान में जब भी आया वॉन्डर ब्लाइंडली के लिए, सरगर्दा यानी ऐसे बस ऐसे वॉन्डर करना ब्लाइंडली सरगर्दा फिरते रहना उसके लिए आया, या महून वो सरगर्दा फिरते हैं। लास्ट आयत आगे हमारे आज के लेसन की, आयत नंबर 187 यस अलूना का, यहाँ तक ब्रेक करेंगे, वो सवाल करते हैं आपसे, वो पूछते हैं आपसे, सीन हमजा लाम रूट वर्ड है, का आपसे, अनिसा कयामत के बारे में, असा जब हमजा लाम के साथ आता है कयामत के लिए आता है, अयाना कब है, वन मुरसा हा ठहरना उसका, मुरसा का रूट वर्ड है रा सीन वाओ, एंकरिंग कब है उसकी, और ये उसमें भी जब आता है सूरह नाज़ियात में भी जब क़यामत के जिक्र में आया कि वो लोग पूछते हैं कब है मुरसाहा उसके ठहरने का वक्त कब है, तो यही है अय्याना मुरसाहा कब ठहरना है उसका, हा की जमीर मुअन्नस है, सा हा देखें गोलता आ रही है उसकी तरफ इसका ताल्लुक है, मुअन्नस की जमीर गोलता जो है अरबी में मुअन्नस होती है, तो ठहरना उसका यानी कि क़यामत का, कुल कह दीजिए इन्नमा बेशक इल्मुहा इल्म उसका, अब आपको पता चला होगा ये भी हा की जमीर क़यामत का इल्म इन द रब्बी मेरे रब के पास है, ला युजल्लीहा नहीं जाहिर करेगा उसे, वो जाहिर करेगा हा उसे क़यामत को, हा की जमीर, अच्छा रूट वर्ड जीम लाम वाओ, जलवा उर्दू में हम जलवा का लफ्ज यूज करते हैं जाहिर हो जा जलवा दिखाना रिवील करना ना, तो युजल्ली नहीं वो रिवील करेगा उसे, कुरान में आपने देखा है वन नहारी जात जल्ला
सूरह शम्स में भी आता है, तो जीम लाम वाव का रूट वर्ड रिवील करने का मतलब होते हैं, उसके ला यूजली नहीं जाहिर करेगा, रिवील करेगा हाँ उसे कयामत को, ली वक्ती हाँ यानी कि उस कयामत के वक्त पर, इल्ला मगर हुआ वही अल्लाह सुबहान ताला के साथ, सकूलत भारी होगी, ता साकिन मुअन्नस की जमीर है, तो ये भी क्या भारी होगी, कयामत की ही जिक्र है कि वो घड़ी भारी होगी, असा भारी होगी, सकूलत भारी होगी, फिर समावाती आसमानों में, वल अर्दी और जमीन में, ला ती कुम ला नहीं ती वो आएगी, कुम तुम्हारे पास, इल्ला मगर बहततन अचानक, बागिन तार रूट वर्ड जब भी कुरान में बहततन आया अचानक सडन के लिए, जिस अलून अगर वो पूछते हैं सवाल करते हैं आपसे, का अन्ना का गोया के का आप, का अन्ना का गोया के आप, हफीयुन पूरे बाखबर है, हफीयुन रूट वर्ड हाफा या है हाफा वाओ, इसको आप लिख लीजिए क्योंकि जो हरूफ इल्लत वाले होते हैं ट्रिकी होते हैं और ये बहुत आया नहीं है, तो मगर आप फिर भी लिख लें इसको, हा फा और वाओ, कुरान में ये रूट वर्ड दो दफा आया है, एक दफा यहाँ पे है हफीयुन और एक दफा अल्लाह सुबहान तआला के लिए भी आया है, बल्कि दो दफा हफीयुन आया इस तरह और एक दफा अल्लाह सुबहान तआला के लिए भी हफीयन आया है, सूरह मरियम में अल्लाह तआला फरमाते हैं इन्नहु काना भी हफिया, वहां पे अल्लाह सुबहान तआला के लिए लफ्ज हफिया आया है सेम रूट वर्ड के साथ, और इसके मतलब है वेल इन्फॉर्म्ड, वेल हफीयुन का मतलब है वेल इन्फॉर्म्ड, का अन्ना के गोया के आप, हफीयुन पूरे बाखबर है, वेल इन्फॉर्म्ड है अनहा उसके बारे में यानी के कयामत के बारे में, कयामत से, कुल इन्नमा कह दीजिए बेशक, इल्मुहा इल्म उसका कयामत का, इंदल्लाह ही पास है अल्लाह के, वलाकिन और लेकिन, अक्सर नासी अक्सर लोग, ला यालमून नहीं वो जानते, अल्लाह ताला हमें उस दिन की तमाम वहशतों से बचाए, अल्लाह ताला उस दिन में हमारी मदद फरमाए, हमारा साथ वली बन जाए और हमें बख्श दे, हमें इस कुरान की वजह से अल्लाह ताला हम उस दिन हमारी आसानी करे, जो भी हम यहाँ पे मेहनत कर रहे हैं इसको सीखने में, हमें पर हमें मुश्किल हो रही है, अल्लाह ताला उसका बहुत अजर दे के इसको हमारे लिए उस दिन शेट का जरिया बना दे, बख्शिश का जरिया बना दे, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंत समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंत तव्वाबुर रहीम, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।